बहुत सारे पेशेंट कोरिलेट कर सकते हैं आप जो मैं बात कह रहा हूँ कि सुबह काम करते करते नींद आ जाती है। संभवतः आपको ऐसा लगता है कि रात में आपने भरपूर नींद ली है, फिर भी काम करते करते नींद आ जाती है। फ़ोन पे बात करते करते नींद आ जाती है, फ़ोन हाथ से छूट जाता है, या ड्राइव करते करते नींद आ जाती है। कुछ लोगों को तो मैंने देखा है। तो ये स्लीप एपनिया है। स्लीप एपनिया का मतलब ये है कि सांस रुक जाना नींद में, स्लीप के अंदर एपनिया हो जाना। और जब ये सांस सिर्फ मोटापा, यही एक सबसे बड़ी वजह है। जितने स्लीप एपनिया के रोगी हैं, इसमें 99% में कारण मोटापा होता है।